కోడెన్ దగ్గు సిరప్ కేసులో నిందితులను విడిచిపెట్టేది లేదని స్పష్టం చేశారు ఉత్తరప్రదేశ్ ముఖ్యమంత్రి యోగి ఆదిత్యనాథ్. అవసరమైతే బుల్డోజర్ చర్యలకు కూడా వెనకాడమన్నారు. ఈ విషయంలో ప్రతిపక్షాలు చింతించాల్సిన అవసరం లేదన్నారు. తమ ప్రభుత్వం ఇప్పటివరకు 79 కేసులు నమోదు చేసిందని, 225 మంది నిందితుల పేర్లను చేర్చిందన్నారు. 78 మంది నిందితులను అరెస్ట్ చేశామని, 134 సంస్థలపై దాడులు నిర్వహించామని వివరణ ఇచ్చారు యూపీ సీఎం యోగి. प्लीज चलिए कमाल भाई, चलो प्लीज चलिए चलिए, हो गया चलिए। हैं गंभीर विषय चर्चा कराएंगे ना? नहीं, अगर गंभीर विषय है तो आप चर्चा चाहते हैं, आप नियम 56 के अंतर्गत अपनी बात कहिएगा ना जब आएगा तो। बन गया जब 56 आएगा। కోడెన్ దగ్గు సిరప్ వల్ల ఉత్తరప్రదేశ్లో ఎలాంటి మరణాలు సంభవించలేదని అసెంబ్లీలో క్లారిటీ ఇచ్చారు సీఎం యోగి. అంతకుముందు కోడెన్ దగ్గు సిరప్ కేసుపై చర్చకు డిమాండ్ చేస్తూ ఉత్తరప్రదేశ్ అసెంబ్లీ లోపల సమాజ్వాదీ పార్టీ ఎమ్మెల్యేలు నిరసన తెలిపారు. आज जो हम लोग इस भ्रष्ट जालिम निकम्मी सरकार के खिलाफ विधानसभा में अपनी आवाज बुलंद करेंगे। ये माफियाओं का राज है, गुंडा राज है। निकलो बंद मकानों से, जंग लड़ो बेईमानों से, इस नारे के साथ हम लोग आगाज करेंगे। ऐसे माफियाओं को संरक्षित कर रही है सरकार, और ये अब बुलडोजर इनका कहीं ना कहीं इनका बुलडोजर का ड्राइवर सो गया है, और इसके खिलाफ कार्रवाई करनी जरूरी है। ऐसे लोगों पर कार्रवाई होनी चाहिए। ये मुद्दा है कोडीन का, कोडीन सिरप का विषय है, और इस विषय को लेकर हम लोग लगातार आवाज उठाएंगे, और ऐसे विषय पर लड़ाई लड़नी जरूरी है। कोडीन माफियाओं को सरकार बचा रही है। सरकार का पूरा संरक्षण कोडीन माफियाओं के साथ है। और मुख्यमंत्री जी 19 तारीख को प्रेस करके एक तस्वीर दिखा रहे थे। उसके दूसरे दिन हमारे राष्ट्रीय अध्यक्ष जी ने कहा कि इसमें जो भी संलिप्त है उसके खिलाफ बुलडोजर की कार्रवाई की जाए, लेकिन अभी तक सरकार ने कोई कार्रवाई नहीं किया। इससे साफ जाहिर है कि माननीय योगी जी की सरकार कोडीन माफियाओं के साथ है। मुद्दा था नकली दवाओं के सेवन के कारण होने वाली मौतों का, और उसके बारे में हमने पहले ही बताया है कि नकली दवा के कारण होने वाले मौत के प्रकरण की कोई भी बात अभी तक शासन के संज्ञान में नहीं आई है, और समय समय पर FSDA विभाग इसको लेकर के छापेमारी करती है, कार्रवाई करती है। कंपनियों में भी इस प्रकार की कार्रवाई होती है। यूपी के अंदर कोडीन कफ सिरप इसके केवल स्टॉकिस्ट हैं, होलसेलर हैं, इसका यहां पे प्रोडक्शन नहीं होता है। ये मध्य प्रदेश में, हिमाचल में और अन्य राज्यों में होता है, और जो मौत के प्रकरण सामने आए हैं वे मौत के प्रकरण अन्य राज्यों में आए हैं। जिन राज्यों में आए हैं वह जो भी प्रकरण सामने आए हैं यह तमिलनाडु में बने हुए एक सिरप के कारणों सामने आई है। ये पूरा प्रकरण इलीगल, यानी इसमें एडिटेशन का भी नहीं है, यह इलीगल डाइवर्जन का है। इस डाइवर्जन के माध्यम से इन होलसेलर ने, जिसमें सहारनपुर का भी है, गाजियाबाद का भी है, वाराणसी का भी है, लखनऊ का भी है और कानपुर का भी है, इन लोगों ने इसको उन देशों में पहुंचाया है, उन राज्यों में पहुंचाया है जहां मद्य निषेध है, लेकिन वहां पे नशे के आदी लोगों को इसको लेने की एक आदत सी है, तो वहां पर उसका दुरुपयोग किया गया है, जबकि बिना चिकित्सीय परामर्श के इसका सेवन नहीं हो सकता। STF इसकी जांच कर रही है। इस पूरे मामले में हाईकोर्ट से उस पूरे मामले को NDPS के अंतर्गत इस मामले में मुकदमा चलना चाहिए। ये उत्तर प्रदेश सरकार ने इस लड़ाई को लड़ा है और उसको जीता है, और इस मामले में कोई भी अपराधी छूटने नहीं पाएगा। और चिंता मत करिए, समय आने पर बुलडोजर एक्शन भी
उसकी तैयारी भी रहेगी। उस समय चिल्लाना मत करो।